آداب ناظرین، عوام ٹی وی خبر نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں محمد نعیم قمر، آئیے سب سے پہلے سننے کی سعادت حاصل کریں گے حدیث مبارکہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے مرتبے میں کم وہ شخص ہوگا جس کی فحش گوئی اور بد زبانی کے ڈر سے لوگوں نے اس کو چھوڑ دیا ہو۔ حدیث مبارکہ بخاری و مسلم۔ خبروں کے آغاز سے ہم نظر ڈالتے ہیں ہیڈ لائنز پر۔ ایم ایل اے بگالا گنیش گپتا کے ہاتھوں کلوٹ اور نالے کی تعمیر کے لیے سنگ بنیاد۔ احمد پورہ کالونی کے 35 سال پرانی مسئلے کی ایک چیز ہوگی ایم ایل اے کا عوام کو طے حکم۔ ہارمون میں غیر ملنا مدت کی زنجیری بھوک ہڑتال کا آغاز۔ یہ بھوک ہڑتال سیاہ قوانین سی اے این آر سی اور این پی آر کی منسوخی تک جاری رہے گی۔ قائدین کا بیان۔ سی اے این آر سی کی طرح وزیرالا کے سی آر این پی آر پر بھی واضح بیان دے، عوام میں تشویش پھیلی ہوئی ہے۔ اور ٹی آر مسلم قائدین سی ایم سے بات کرے صدر جمعیت علماء کا مطالبہ۔ تلنگانہ ریاست کی اوقافی اراضیوں کی تباہی میں ٹی آر ایس اور ایم آئی ایم کا اہم رول۔ سینٹرل وقف کونسل ممبرز کا سنگین الزام۔ انہوں نے بتایا کہ 77,000 ایکڑ سے زائد اراضی میں سے 57,000 ایکڑ اراضی پر قبضے ہو چکے ہیں۔ اب خبریں تفصیل سے۔ ڈویژن 57 میں بودھن روڈ پر کلوٹ اور ڈرین کی تعمیر کے لیے ایم ایل اے بگالا گنیش گپتا نے سنگ بنیاد رکھا۔ محمد عمر فاروق نے اس کام کے لیے ایم ایل اے سے نمائندگی کی تھی۔ ایم ایل اے نے اندرون نما اس کام کی تکمیل کا عوام کو تحقن دیا۔ اس کام سے 35 سال قدیم مسئلے کی یکسوئی ممکن ہوگی۔ نظام آباد رکن اسمبلی بگالا گنیش گپتا نے آج بودھن روڈ پر کلوٹ اور ڈرین کی تعمیر کے لیے سنگ بنیاد رکھا۔ انہوں نے اپنے خطاب میں بتایا کہ احمد پورہ کالونی میں بارش کے پانی کی نکاسی مشکل ثابت ہو رہی تھی، جس کی وجہ سے اس کالونی میں پانی بڑے پیمانے پر ذخیرہ ہو رہا تھا۔ بلدی انتخابات کے موقع پر انہوں نے عوام سے وعدہ کیا تھا کہ بودھن روڈ پر کلوٹ اور ڈرین کو تعمیر کرتے ہوئے اس مسئلے کی یکسوئی کی جائے گی۔ واضح رہے کہ بلدی انتخابات کے موقع پر ڈویژن 57 سے انتخابات میں حصہ لینے والے ٹی آر ایس قائد محمد عمر فاروق نے اس سلسلے میں ایم ایل اے سے نمائندگی کی تھی، اور اس موقع پر ایم ایل اے نے عوام کو اس کام کی تکمیل کا تحقن دیا تھا۔ اور آج اپنے اس وعدے کی تکمیل کرتے ہوئے انہوں نے اس کلوٹ کی تعمیر کا سنگ بنیاد رکھا اور عوام کو تحقن دیا کہ اندرون دو ماہ اس کام کو مکمل کر لیا جائے گا۔ محمد عمر فاروق نے ایم ایل اے بگالا گنیش گپتا سے دلی اظہار تشکر کیا اور بتایا کہ بلدی انتخابات کے موقع پر ایم ایل اے سے انہوں نے نمائندگی کی تھی اور ایم ایل اے نے اس کام کا آغاز کر دیا۔ محمد عمر فاروق نے بتایا کہ سابق میں اس کام کو جان بوجھ کر روکا گیا تھا اور ایک بڑا تنازع پیدا کیا گیا تھا، لیکن آج ان تمام مسائل کی یکسوئی کرتے ہوئے نظام آباد کے ہردل عزیز ایم ایل اے بگالا گنیش گپتا نے اس کام کا آغاز کر دیا، جس پر ہم ایم ایل اے سے دل کی عمیق گہرائیوں سے اظہار تشکر کرتے ہیں۔ اس موقع پر میئر بلدیا نیتو کرن اور ڈپٹی میئر محمد ادریس خان بھی موجود تھے۔ بودھن روڈ پہ جو نالا ہے، سب سے بڑا یہ پرابلم تھا یہاں پہ۔ ہر بارش میں نیچے گھروں میں اور مسجدوں میں پانی جا رہے ہیں۔ ابھی 2 سال سے ہم اس کا کرنے کے لیے پورا کوشش کر رہے ہیں، الگ الگ ریزن سے ابھی کر نہیں سکے، لیکن آج اس کا مہورت چل رہی ہے اور آگے والے 2 مہینے میں یہ ضرور پورا ہو جائے گا۔ اور میونسپل الیکشن میں ہم وعدہ کیا ہوں کو کہ آنے والے بارشوں سے پہلے ہم یہ مسئلہ پورا حل صحیح کر دیں گے۔ ابھی اس کا انوگریشن کیا ہے، 2 مہینے میں ضرور پورا کریں گے، آپ کو یہ وعدہ ہے۔ ڈویژن 57 میں 2016 میں جو کام کو روکا گیا تھا، آج الحمدللہ بگالا گنیش گپتا صاحب ایم ایل اے صاحب، ہردل عزیز ایم ایل اے صاحب ہمارے الیکشن کے دوران میں، میونسپل الیکشن کے دوران میں وہ وعدہ کیے تھے یہاں پر کہ میں یہ ڈرین کو جلد سے جلد کرواؤں گا، آج اس کا دن آ گیا الحمدللہ، آج وہ انوگریشن کر کے یہاں سے گئے۔ ایم ایل اے بگالا گنیش گپتا ڈپٹی میئر کی دعوت پر ان کے شامل پہنچے۔ اس موقع پر میئر بلدیا اور کارپوریٹر بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ مجلس کارپوریٹر نے ایم ایل اے سے کئی اہم مسائل کی نمائندگی کی، جس پر ایم ایل اے نے ممکنہ یکسوئی کا تحقن دیا۔ ایم ایل اے نظام آباد بگالا گنیش گپتا ڈپٹی میئر محمد ادریس خان کی جانب سے ان کی دعوت پر ان سے ملاقات کی۔ اس موقع پر ڈپٹی میئر کی جانب سے ان کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ میئر بلدیا نیتو کرن بھی ایم ایل اے کے ہمراہ موجود تھی۔ ان کے علاوہ کارپوریٹر رفعت محمد خان، محمد ریاض، ماجی صدیقی، عبد المقیم غفور، سید زکی الدین، محمد مستحسین، سید منور علی اور محمد علی کے علاوہ دیگر موجود تھے۔
इस मौके पर डिप्टी मेयर और कारपोरेटर्स ने कई अहम मसाइल की एमएलए से नुमाइंदगी की, जिस पर एमएलए ने मुमकिन यकसुई का तयक्कुन दिया। अल्हम्दुलिल्लाह आज एमएलए साहब हमारे जीतने के बाद फर्स्ट टाइम हम लोगों की मुलाकात हुई और जो भी पुराने काम है उनके बारे में बात हुई और फर्स्ट काम अल्हम्दुलिल्लाह जो 30-35 साल से पुराना पेंडिंग काम था 57 में जो कम से कम 35-40 साल से पेंडिंग काम था अल्हम्दुलिल्लाह आज कलवट का काम शुरू हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ा मसला था और अल्हम्दुलिल्लाह एमआईएम पार्टी का बहुत बड़ा कामयाबी हुई है अल्हम्दुलिल्लाह और इंशाल्लाह और गौशाला रोड पे भी और एक कलवट का काम के वास्ते पता है मेरे साहब कुछ। मस्जिद अब्दुल्ला मिर्ची कंपाउंड में सुर्खी की वारदात, सारिक ने दीवारी घड़ी के अलावा नलों की ट्यूटियों का सुरखा कर लिया। सारिक आदि नाशेबाज लगता है, इसने मस्जिद की हुरमत को पामाल किया। मस्जिद में दाखिल होने से कबल सारिक ने करीबी दुकान के सीसीटीवी कैमरे को भी तोड़ डाला। मस्जिद अब्दुल्ला मिर्ची कंपाउंड में सुर्खी की वारदात पेश आई, इस मस्जिद के बंद गेट को फलांग कर सारिक अंदर दाखिल हुआ लेकिन उससे कबल इसने करीबी दुकान के सीसीटीवी कैमरे को तोड़ डाला और मस्जिद में चोरी के लिए कोई मौजूद चीज तलाश करने लगा लेकिन उसको कोई कीमती शय हासिल ना हो सकी, जिसकी वजह से उसने मस्जिद की घड़ी को चोरी कर लिया और साथ ही वजू खाने में लगे हुए तमाम नलों की टूटियों को तोड़ डाला और साथ ही वाटर कूलर की टूटियों को भी तोड़ कर निकाल लिया। सूरत हाल से ये कोई मामूली सा चोर उछक्का लगता है जिसने मामूली सी अशिया का सुरखा कर लिया लेकिन उसने मस्जिद की हुमरत को मुतासिर करने की बदतरीन काम अंजाम दिया। एक दीवार पर सारिक के हाथों की छाप भी नजर आई, लगता है कि सारिक आदि नशाबाज होगा क्योंकि बहुत सारिक इस तरह की मामूली अशिया पर हाथ साफ नहीं करता। मस्जिद अब्दुल्ला के अगली हिस्से में कब्रस्तान वाक़ है और इसी कब्रस्तान के आते में कदीम ईदगाह भी वाक़ है और तश्वीशनाक इत्तला'आत के मुताबिक ये ईदगाह गैर समाजी अनासिर का अड्डा बनी हुई है। यहाँ पर इत्तला'आत के मुताबिक आदि नशेबाज जमा हो रहे हैं और ये नशेबाज सस्ते किस्म के नशों के आदि हैं, जैसे कि गांजा वाइटनर और दिगर किस्म के नशों के ये लोग आदि होते हैं जिनकी आवाज मुतासिर हो चुके हैं और वो बेगानगी की कैफियत में मुब्तला रहते हैं और नशे के लिए इनको पैसों की सख्त जरूरत रहती है। हो सकता है कि ऐसा ही कोई आदि नशेबाज मस्जिद की गेट को फलांग कर मस्जिद में दाखिल हुआ है और दीवारी घड़ी के अलावा नलों की टूटियों को भी निकाल कर ले गया ताकि बेचकर थोड़ी सी भी रकम हासिल कर ले तो एक दो दिन के नशे का इंतजाम हो सके। मस्जिद कमेटी के जिम्मेदार मिर्जा अफजल बेग तेजान ने वन टाउन पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवा दी। रियासत तेलंगाना में सीएए और एनआरसी को रोकने वजीर आला का वाज़े फैसला काबिले सताइश लेकिन एनपीआर के मामले में उनकी खामोशी अफसोसनाक है। हाफिज मोहम्मद अली खान का बयान, उन्होंने वजीर आला से मुतालबा किया कि एनपीआर को रोकने के लिए वजीर आला वाज़े अहकाम जारी करें और मुस्लिम कायदीन इस मामले में वजीर आला से खुलकर नुमाइंदगी करें। सदर जिला जमीयत उलमा निजामबाद हाफिज मोहम्मद अली खान ने सहाफती इजलास से खिताब करते हुए रियासत हुकूमत से मुतालबा किया कि वो रियासत में एनपीआर पर अमलावरी को रोकने के ठोस अहकाम जारी करे। उन्होंने बताया कि बल्दी इंतखाबात के नतायज के दिन रियासती वज़ीर आला ने सहाफती इजलास से खिताब करते हुए कहा था कि रियासत में सीएए और एनआरसी पर अमलावरी नहीं की जाएगी। इस सिलसिले में हंगामी असेंबली इजलास तलब करते हुए करारदाद मंजूर करवाने का वज़ीर आला ने आवाम को तयकुन दिया था लेकिन एनपीआर के मामले में वज़ीर आला ने खामोशी इख्तियार कर ली। हाफिज मोहम्मद अली खान ने कहा कि एनपीआर को लेकर भी आवाम में जबरदस्त तशवीश फैली हुई है क्योंकि एनपीआर की आड़ में एनआरसी के पहले मरहले की तकमील की जाएगी और उसमें मौजूद सवालात के जवाब न मिलने पर ओहदेदार नोटिस जारी करेंगे और मुस्लिम तबका एक गैर महसूस शिकंजे में एनपीआर की आड़ में जकड़ जाएगा। ये इंतहाई हौलनाक और तशवीशकुन सूरत हाल है, लिहाजा रियासती वजीर आला से पुरजोर अपील है कि वो रियासत में एनपीआर पर अमलावरी को कतई रोक दें और अगर मर्दुम शुमारी साबिका प्रोफार्मा के तहत होती है तो करवाई जाए, नए प्रोफार्मा के तहत कतई एनपीआर करने की इजाजत न दी जाए। हाफिज मोहम्मद अली खान ने टीआरएस के तमाम अहम रियासती मुस्लिम कायदीन बशमूल तमाम मुस्लिम कारपोरेशनों के चेयरमैनों और एमएलए बोधन मोहम्मद शकील आमिर बिलखसूस रियासती वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली से ख्वाहिश की कि वो एनपीआर के मामले में रियासती वजीर आला से गुफ्तगू करे और उन पर रियासत में एनपीआर को रोकने के लिए दबाव बनाए। एनआरसी सीएए एनपीआर को लेकर पूरे मुल्क भर में एक किस्म की तशवीश है और बेचैनी है। उसी के ज़िमन में तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर जनाब केसीआर साहब ने म्युनिसिपल इलेक्शन के रिजल्ट के दिन कहा था कि वो सीएए एनपीआर एनआरसी के खिलाफ
एक दिन असेंबली बुलाकर उसमें करारदाद मंजूर करेंगे। लेकिन मुख्तलिफ अखबारात में अलग अलग न्यूज़ आ रही है कि जिसमें यह कहा जा रहा है कि एनपीआर का काम तेलंगाना में होकर रहेगा। हमने एक वरंगल के कलेक्टर साहब का आर्डर भी देखा कि जिसमें नेशनल पॉपुलेशन ऑफ रजिस्टर्ड वो साफ लिखा हुआ है, साथ में शॉर्ट फॉर्म में एनपीआर भी है, सेंसस के साथ एनपीआर का भी काम शुरू हो रहा है। मैं ये कहना चाहूंगा कि तेलंगाना में एनपीआर के काम को रोका जाए और रोकने के मैं गुजारिश करूंगा चीफ मिनिस्टर साहब से, और जिन जिन की रसाई सीएम साहब तक है मुस्लिम अहदेदारान या नामजद अहदेदारान की, मिसाल के तौर पर वोट चेयरमैन, उर्दू अकेडमी चेयरमैन और इसी तरह हमारे हज कमेटी के चेयरमैन, माइनॉरिटी कमीशन के चेयरमैन और रेडको चेयरमैन, खादी बोर्ड के चेयरमैन, जितने मुस्लिम अहदेदारान हैं जिनकी रसाई सीएम तक है, उनसे मैं कहूंगा कि वो चीफ मिनिस्टर के पास जाकर इस बात की दरखास्त करें कि तेलंगाना में एनपीआर को रोका जाए। एहतजाज के लिए पुलिस की इजाजत न मिलना एक मसला, लेकिन जल्दी कमिश्नर से नुमाइंदगी करते हुए इजाजत हासिल की जाएगी और खवातीन के एहतजाज के अलावा तवील मुद्दती जंजीरी भूख हड़ताल को भी यकीनी बनाया जाएगा। हाफिज मोहम्मद लई खान, सदर जिला जमीयतुल उलमा का बयान। सदर जिला जमीयतुल उलमा निजामाबाद हाफिज मोहम्मद लई खान ने बताया कि निजामाबाद में सीएए, एनआरसी और एनपीआर को लेकर मुनासिब एहतजाज की कमी पर आवाम सवाल उठा रही है, लेकिन जल्दी इस सिलसिले में हिकमत अमली तय करते हुए शदीद एहतजाज मुनज़्ज़म किया जाएगा। उन्होंने बताया कि ख्वातीन के एहतजाज के लिए शाहीन बाग के तर्ज पर एहतजाज का मंसूबा बनाया गया था और पुलिस से इजाजत मांगी गई थी, लेकिन ताहाल इजाजत हासिल नहीं हुई। उन्होंने कहा कि जल्दी इस सिलसिले में कमिश्नर पुलिस से नुमाइंदगी करते हुए एहतजाज की इजाजत हासिल कर ली जाएगी और साथ ही अनकरीब जंजीरी भूख हड़ताल का भी मंसूबा तय किया गया है, जिसका जल्दी आगाज किया जाएगा और तवील मुद्दती जंजीरी भूख हड़ताल शुरू कर दी जाएगी। इसी तरह निजामाबाद में एहतजाज के ताल्लुक से मुख्तलिफ गोशों से सवाल आ रहा है कि यहाँ पर एक रैली निकाली गई, उसके बाद से एहतजाज रुका हुआ है। तो हम कमिश्नर ऑफ पुलिस निजामाबाद से, सीपी साहब से हमने तहरीरन दरख्वास्त भी दी थी कि हमको निजामाबाद में एक शाहीन बाग खवातीन का एक प्रोटेस्ट एहतजाज करने की इजाजत दी जाए, उन्होंने अभी इजाजत नहीं दी है। और एक बार हम सीपी साहब से जाकर मुलाकात करेंगे और इजाजत लेंगे कि यहाँ पर खवातीन का भी एक एहतजाज हो और अनकरीब हम जंजीरी भूख हड़ताल का भी आगाज करेंगे मीटिंग बुलाकर, और इसी तरह जितने एहतजाज के तरीके हैं सब जरूर किए जाएंगे, क्योंकि अब अगर ये एनपीआर नहीं रुका तो फिर बहुत एनपीआर, जैसा कि ओवैसी साहब ने तकरीरों में और खुद पार्लियामेंट में कहा कि एनआरसी और एनपीआर एक ही सिक्के के दो रुख है, इसलिए एनपीआर को रोक पहले एनपीआर ही को रोकना है। उसके लिए हम जितने एहतजाज है इंशाल्लाह जरूर करेंगे, अनकरीब वो एहतजाज का सिलसिला शुरू होने वाला है। नाजरीन यहां लेते हैं एक छोटा सा वक्फा। मियारी व बेहतरीन इलाज के लिए जिले का बाएतमाद दवाखाना आशीर्वाद हॉस्पिटल। जी हाँ, आशीर्वाद हॉस्पिटल, जहां पर तजुर्बेकार माहिर डॉक्टर हम वक्त मौजूद रहते हैं। सीना और फेफड़ों के आरएसए में परेशान मरीजों के लिए खुशखबरी। सीना बिलखसूस फेफड़ों के जुमला अमराज जैसे अस्थमा, सीओपीडी, पीपी निमोनिया, फेफड़ों में पानी का भर जाना, फेफड़ों का कैंसर और सिगरेट नोशी करने वाले अफराद की खांसी और बलगम जमा हो जाना जैसे अमराज का तशफी बख्श इलाज दस्तियाब रहेगा, क्योंकि जिले के चंद माहिर पल्मोनरी डॉक्टर्स में शामिल तजुर्बेकार डॉक्टर सैयद उमर अहमद एमबीबीएस एमडी पल्मोनरी की खिदमत हासिल है। इनकी माहिराना तिब्बी खिदमत से इस्तेफादा करते हुए तशफी बख्श इलाज करवाया जा सकता है। इसके अलावा डॉक्टर प्रशांत कुर्दोकर एमएस जनरल सर्जन और खवातीन के अमराज की माह डॉक्टर अरुणा कुर्दोकर एमबीबीएस डीजीओ की खिदमत भी हम दस्तियाब रही। तो फिर हमारे दवाखाने का पता नोट फरमाएं। आशीर्वाद हॉस्पिटल, जिला कोऑपरेटिव बैंक के सामने वाली गली में सरस्वती नगर रोड नंबर 2 निजामाबाद। सेल फोन नंबर 9515511633 या 8801029211। मियारी व तालीम याफ्ता रिश्तों को इस्तेमाल करने वाला एक बाएतमाद मरकज मसरत कयामत सेंटर, इब्राहिम कॉम्प्लेक्स अहमदपुरा कॉलोनी निजामाबाद, अलहाज
मोहम्मद मुनीरुद्दीन और मोहम्मद फहीम आपकी खिदमत के लिए मुंतजिर। हमारे पास आला तालीम याफ्ता MBBS, BDS, BUMS, MTech, BTech और दीगर डिग्री याफ्ता लड़के और लड़कियों के रिश्ते मौजूद। लड़कियों को दिखाने का भी हमारे सेंटर पर नज़्म किया जाता है। इंतहाई एतमाद के साथ आप हमारे खिदमत से इस्तेफादा कर सकते हैं। पता एक बार फिर नोट फरमा ले, मसरत कयामत सेंटर, इब्राहिम कॉम्प्लेक्स, अहमद फराग कॉलोनी, मेन रोड, निजामाबाद। सेल फोन नंबर 8179702150 या 7893867181। हमर कैटरिंग जो बहुत ही मुख्तसर से अरसे में बेपनाह मकबूलियत और एतमाद हासिल कर चुकी है। 50 अफराद से लेकर 5000 अफराद तक की दावत का चाय शाह अहतमाम किया जाता है। हम अकसाम के पकवान बनाने वाले माहिर बर्तनों की खिदमत हासिल है। खूबसूरत व आरास्ता डाइनिंग टेबल्स पर पुरतकल्लुक जायकेदार खाने ऐसे के आपका दिल झूम उठे और आप बेसाख्ता कहने लगे के जायकेदार खाने बस खमर कैटरिंग के। तो फिर अपनी तकरीबात की मुकम्मल जिम्मेदारी मैं फंक्शन हॉल की बुकिंग, डेकोरेशन, वेटर्स और तमाम जिम्मेदारियों से आप बिल्कुल बेफिक्र होकर अपनी खुशियों को दोबाला कर सकते हैं। तो फिर हासिल कीजिए खमर कैटरिंग की बाएतमाद खिदमत। डायल कीजिए सेल फोन नंबर 8074699279 या 8099897 और रब पैदा करें प्रोपराइटर अब्दुल वासे से। याद रखिए जायकेदार और म्यारी खानों के लिए सिर्फ और सिर्फ खमर कैटरिंग। वक्फे के बाद फिर से आपका खैर मकदम है। CAA, NRC और NPR सियाह व गैर दस्तूरी कवानीन है, इनकी मनसूखी तक एहतजाज जारी रहेगा। आरमूर में जॉइंट एक्शन कमेटी की जानिब से गैर मुयना मुद्दत की जंजीरी भूख हड़ताल का आगाज। एहतजाजी कायदीन ने कहा कि इन सियाह कवानीन की मनसूखी तक एहतजाज जारी रहेगा। आरमूर में जॉइंट एक्शन कमेटी की जानिब से सियाह मुतनाजा कवानीन CAA, NRC और NPR के खिलाफ जंजीरी भूख हड़ताल का आगाज किया गया। आज जंजीरी भूख हड़ताल मुसलसिल जारी रही। भूख हड़ताल में हिस्सा लेने वाले कायदीन ने कहा कि इन सियाह कानून की मनसूखी तक जंजीरी भूख हड़ताल मुसलसिल जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि मरकजी हुकूमत अपनी मनमानी कर रही है और दस्तूर के खिलाफ कानून को मंजूर करवाते हुए मुल्क के सेकुलर और जमहूरी अकदार को पामाल कर रही है। उन्होंने इन कानून की फौरी मनसूखी का मुतालबा किया और कहा कि यह एहतजाज इन कानून की मनसूखी के बाद ही खत्म होगा। हारपुर में आज दूसरा दिन है, लेकिन हम अच्छी तरफ से बैठे रहे। इंशाल्लाह ये जंजीरी हड़ताल जब तक काला कानून वापस नहीं होगा उस वक्त तक हम जरूर बैठेंगे। शकरनगर भोदन के रेलवे स्टेशन को जाने वाला रास्ता तारीकी में मुब्तला था। आवाम को रात के वक्त शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। मीर नजीर अली काउंसलर की नुमाइंदगी पर बल्दिया की जानिब से लाइटों की बरसों बाद तंसीब अमल में लाई गई। आवाम ने काउंसलर से इजहार तशक्कुर किया। मीर नजीर अली जो भोदन के वार्ड नंबर 23 की नुमाइंदगी करते हैं और इनके हल्के में ही शकरनगर रेलवे स्टेशन है। इस रेलवे स्टेशन को जाने का करीबी रास्ता एक पुल है जो कई सालों से नाकारा व खस्ता हाल हो चुका था। मीर नजीर अली ने इस पुल की तामीर और मरम्मत में अहम किरदार अदा किया। बासूरत दिगर शकरनगर की आवाम को एक तवील फासला तय करते हुए रेलवे स्टेशन जाना पड़ता था। इस पुल की तामीर और मरम्मत के बाद रात के वक्त की तारीकी भी एक मसला बन चुकी थी, जिस पर मीर नजीर अली ने बल्दिया से नुमाइंदगी की। इनकी नुमाइंदगी पर चेयरपर्सन बल्दिया तुम पद्मावती ने शख्सी दिलचस्पी ली और बल्दिया की जानिब से बरकी लाइटों की मंजूरी अमल में लाई। इस तरह इस पुल पर और रेलवे स्टेशन जाने वाले रास्ते पर बल्दिया की जानिब से लाइटों की तंसीब अमल में लाई गई और शकरनगर की आवाम को जबरदस्त राहत मिली। मीर नजीर अली की काविशों की तमाम हल्कों की जानिब से जबरदस्त सताइश की जा रही है। नाज़रीन अब नजर डालते हैं हैदराबाद राउंड अप पर। रियासत तेलंगाना में औकाफी अराजियों की तबाही में TRS और MIM का हाथ। सेंट्रल वक्फ काउंसिल मेंबर्स का संगीन इल्जाम। उन्होंने बताया कि रियासत में 77,538 एकड़ अराजी में से 57,423 एकड़ अराजी पर कब्जे हो चुके हैं।
सेंट्रल वक्फ काउंसिल के अराकीन की जानिब से श्याम प्रसाद मुखर्जी भवन में प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में टी ओ नौशाद, तमिलनाडु की मुनवरी बेगम, तेलंगाना के हनीफ अली, कश्मीर की डॉक्टर दरक्षा के अलावा बीजेपी रियासती अखिलती मोर्चा के सदर दयानत अली और दीगर शरीक थे। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए टी ओ नौशाद ने कहा कि रियासत तेलंगाना में अवकाफी जायदादों की बर्बादी के जिम्मेदार टीआरएस हुकूमत और मजलिस है। उन्होंने कहा कि रियासत तेलंगाना में जुमला 77,538 एकड़ अवकाफी अराजी थी, जिसमें से अब 57,423 एकड़ अराजी पर कब्जे हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि इस रियासत में मुस्लिम व इस्लामी आसार को खतरा लाहक हो चुका है। इस मौके पर सेंट्रल वक्फ काउंसिल मिम्बरान ने टीआरएस और एमआईएम के कायदीन पर कई संगीन इल्जाम आयद किए। To make it sure that the very status quo order pronounced by the High Court is, which is in existence, is to be preserved. Program ये है कि हर state में मुतवली conference हो और मुतवलियों को ये जो जगह है उसका सही इस्तेमाल हो, और अगर ये सही इस्तेमाल होता है, वक्फ properties का सही इस्तेमाल होता है, commercial establishment है वक्फ property पे, hospital है, school है, college है, अगर ये होता है तो मैं ये समझता हूं कि वक्फ बोर्ड मोहताज इदारा बाकी नहीं रहेगा, बल्कि वक्फ बोर्ड वो पोजीशन में आएगा कि वो स्टेट गवर्नमेंट को खर्चा किए, स्टेट गवर्नमेंट को इंदाद कर सके, वो पोजीशन में आएगा। रियासती अखिलती मालियाती कारपोरेशन की जानिब से 28 अफराद में रियायती खर्चाजात के चक तकसीम किए गए और कारपोरेशन की जानिब से मुनक्किदा तरबियती कोर्सेज में हिस्सा लेने वाले 100 उम्मीदवारों में सर्टिफिकेट्स की चेयरमैन सैयद अकबर हुसैन के हाथों तकसीम अमल में आई। चेयरमैन तेलंगाना रियासती अखिलती मालियाती कारपोरेशन सैयद अकबर हुसैन ने महकमे की जानिब से मुनक्किदा प्रोग्राम में मुख्तलिफ कोर्सों की तकमील करने वाले तलबा में सर्टिफिकेट्स की तकसीम अमल में लाई और साथ ही मंजूर शुदा कर्जाजात के चेकों को भी इस्तेफादा कुनिंगान के हवाले किया। उन्होंने इस तकरीब से खिताब करते हुए बताया कि कारपोरेशन की जानिब से रोजगार से मरबूत करने के लिए बेरोजगार अफराद को खर्जाजात फराहम किए जाते हैं, लिहाजा खर्जाजात की दरखास्तों की यकसुई करते हुए 28 खर्ज खवाओं को खर्जाजात के चेक हवाले किए गए। इसी तरह कारपोरेशन की जानिब से मुख्तलिफ फनून की भी तरबियत फराहम की जाती है और ऐसे ही तरबियत हासिल करने वाले 100 उम्मीदवारों में सर्टिफिकेट्स की तकसीम अमल में लाई गई। इस मौके पर अखिलती मालियाती कारपोरेशन के अहदेदारान और मुलाजमीन भी मौजूद थे। 100 मेंबर्स को दिया गया है, उसी तरह आज विदाउट कॉन्सेप्ट 100% 50,000 के चेक जो पुराने पेंडिंग बेरोजगार नौजवान भाइयों के थे और 1,00,000 के भी थे, इंशाल्लाह हुकूमत तेलंगाना चीफ मिनिस्टर साहब केसीआर साहब ने जिस तरह माइनॉरिटी फाइनेंस कारपोरेशन के जरिए से इस तरह विदाउट कॉन्सेप्ट बैंक चेक 50,000 का डिस्ट्रीब्यूटर हुए बाद इस तरह मेरे बेरोजगार नौजवान भाइयों के एक पास एक खुशी की लहर दिखी और उनके चेहरों पे ईद का माहौल दिखा और चीफ मिनिस्टर साहब के हक में दुआ देते हुए गए हैं। और मेरे आखिर में देखेंगे हेडलाइंस एक बार फिर। एमएलए बिगाला गणेश गुप्ता के हाथों कलवट और नाले की तामीर के लिए संगे बुनियाद। अहमदपुरा कॉलोनी के 25 साल पुरानी मसले की एक चीज होगी एमएलए का आवाम को तय हकून। आर्मोर में गैर मुल्ला मुदत की जंजीरी भूख हड़ताल का आगाज। ये भूख हड़ताल सिया कानून सीएए एनआरसी और एनपीआर की मंजूरी तक जारी रहेगी। आए दिन का बयान। सीएए एनआरसी की तरह वज्रला केसीआर एनपीआर पर भी वाजे बयान दे, आवाम में तशवीश फैली हुई है। और टीआरएम मुस्लिम कायदीन सीएम से बात करे, सदर जमीत उलमा का मुतालबा। तेलंगाना रियासत की औकाफी अराजियों की तबाही में टीआरएस और एमआईएम का अहम रोल। सेंट्रल वक्फ काउंसिल मेंबर्स का संगीन इल्जाम। उन्होंने बताया कि 77,000 एकड़ से जायद अराजी में से 57,000 एकड़ अराजी पर कब्जे हो चुके हैं। खबरें इतनी, नई खबरों के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए दे इजाजत, अल्लाह हाफिज।